شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على عبده محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. عن أبي مالك حارث بن آسم الأشعري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الطهور شطر الإيمان والحمد لله تملأ الميزان وسبحان الله والحمد لله تملأ ما بين السماوات والأرض الصلاة نور والصدقة برهان والصبر ضياء والقرآن حجة لك وعليك كل الناس يغود فبايع نفسه فمؤتقها أو موبقها رواه مسلم. حضرات و حاضرین، رب کریم کا بے انتہا شکر، اس کی مہربانی، اس کی رحمت اور اس کی توفیق شامل حال ہونے کی بنیاد پر آج ہم تمام 9 تراویح 8 روزے مکمل کیے. ٹھیک بول رہا ہوں؟ ٹھیک ہے نا؟ زیادہ بولے گی. دیکھیے وقت ہمارا نکل گیا آدھا اور ابھی ہمیں باہر ہی کھڑے ہیں، اندر نہیں آئے. یہ عالمیہ ہے ہمارا، مسلم امہ اور ہماری جماعت اور ہم لوگ یہ دنیا کی لگن اور اسی دنیا کے پیچھے پڑے. رمضان ہمارا اتنا بیت گیا ہم سوچ بھی نہیں سکتے. نہیں، اتنا جلدی 9 تراویح ہو گئی اور 8 روزے، اور ہم ابھی کہاں ہیں؟ مسجد کے باہر ہے، اندر نہیں آیا ابھی. چلیے اللہ سے دعائیں کریں کہ اللہ مجھے آپ تماموں کو جو بقیہ رمضان ہے اسے بہت اچھی طریقے سے بتانے کی توفیق عطا فرمائے. اور میں حدیث بار بار آپ کے سامنے بھی پیش کر رہا ہوں، اگر اللہ کی توفیق شامل حال ہو تو پورا رمضان اسی حدیث پہ ختم کریں گے. نہیں، اگلے سے کچھ باتیں لاؤں گا، نئی باتیں انشاءاللہ اگلے دروس میں کچھ آنے کی باتیں کریں گے انشاءاللہ. چلیے آج کے درس میں ہم یہ جاننے کی کوشش کرتے، ویسے بھی جمعہ بھی ہو گیا ہے اور بہت وقت بھی آپ کا نہیں لوں گا، ایک 3 حدیثیں آپ کے سامنے بتا کر کے اپنی بات کو ختم کرتے ہیں. حدیث کا ترجمہ آپ نے سماعت فرما دیا ہے. کیا ہے حدیث کا ترجمہ؟ حضرت ابو مالک حارث بن آسم، 3 نام ہے یاد رکھ لو آپ. الاشعری ایک بڑا خاندان اشعری ہے، ابو مالک حارث بن آسم الاشعری رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے کہ اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، طہارت نصف ایمان ہے، الحمدللہ کہنا ترازو کو یہ پلڑا بھر دیتا ہے، سبحان اللہ الحمدللہ کہیں گے آسمان و زمین کے درمیان کی خلا کو پر کر دیتا ہے، نماز یہ روشنی ہے، نور ہے، صدقہ یہ دلیل ہے، صبر یہ روشنی ہے، قرآن میرے حق میں اور تمہارے حق میں فیصلہ کرے گا یا حجت قائم کرے گا. ہر انسان روزانہ اپنا سودا کرتا ہے، ہر انسان ہر دن اپنا یہ سودا کرتا ہے، یا وہ خود کو اس کے نتیجے میں جہنم سے اپنے آپ کو بچاتا ہے یا خود کو تباہ و برباد کر دیتا ہے. مسلم کی حدیث ہے. حدیث کے دوسرے حصے پہ ہم بحث کر رہے تھے کہ سبحان اللہ الحمدللہ پڑھنے پر، اس کے ذکر کرنے پر کیا فائدے ہیں، کیا اجر ملے گا. بڑے پیارے کلمات ہیں میرے بھائی. حدیث کے روشنی میں اگر آپ اپنی زندگی کا محاسبہ اور میں میری زندگی کا محاسبہ کریں گے، یہ کلمات سبحان اللہ الحمدللہ اتنی پیارے کلمات،
इतना अजर भी है इसमें। देखिए एक हदीस है मुस्नद अहमद की और मुस्नद हाकिम की, मुस्तदरक अल हाकिम की और मुस्नद अहमद की एक हदीस है। अल्लामा नासिरुद्दीन अल्बानी रहमहुल्ला ने इस हदीस को सही करार दिया है। रावी हदीस हजरत अबू हुरैरा हजरत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते कि अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने चार कलिमात को चुन लिया है, अल्लाह ने चार कलिमात को चुन लिया है। वो क्या कलिमात हैं? सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। अगर कोई इंसान अपनी जो ज़बान है उससे और अपने दिल से ये कहता है सुबहान अल्लाह, और ये तसव्वुर हो कि मेरा रब हर आयब से पाक है, मेरा रब हर आयब से पाक है, उसका ये तसव्वुर हो और ये कलिमा कहे, प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसके खाते में 20 नेकियां मिलेगी और 20 गुना उसके माफ़ हो जाएंगे। सुबहान अल्लाह कितनी देर लगेगी? सिर्फ एक जुमला। अगर कोई इंसान ये कहे कि हर आयब से मेरा रब पाक है, वो तसव्वुर हो, उसके अल्फाज ये हो और ये पढ़े सुबहान अल्लाह, तो उसके खाते में 20 नेकियां लिख जाती है और 20 गुना उसकी मिट जाते हैं। अल्लाहु अकबर को ये कहे और उसका जहन, उसका दिल, उसका दिमाग ये कहे, तसव्वुर रहे कि अल्लाह ही सबसे बड़ा है, ये तसव्वुर हो, कोई बड़ा नहीं है, सिर्फ अल्लाह बड़ा है, ये तसव्वुर हो, उसके कलिमात ये कहे अल्लाहु अकबर, तो उसके खाते में 20 नेकियां लिखी जाएंगी और 20 गुना माफ़ हो जाएंगे। और इसी तरीके से अगर कोई इंसान ये कहे ला इलाहा इल्लल्लाह, ये भी बहुत प्यारा कलिमा है मेरे भाई, ज़िंदगी का कुछ एक हिस्सा। रमज़ान जैसे मुकद्दस महीने में या ज़िंदगी के किसी भी हिस्से में हम अपनी ज़िंदगी का एक ऐसा हिस्सा बनाएं, एक रोज़ाना का हम 10 से 15 मिनट, आधे से पौना घंटा या 1, 2, 3, 5 मिनट वक्त निकाल करके ये कलिमात का विर्द करें हम, ला इलाहा इल्लल्लाह, इतना अजीम कलिमा है मेरे भाई, ला इलाहा इल्लल्लाह इतना अजीम कलिमा है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम रब से कहा, अल्लाह मुझे कोई एक ऐसा ज़िक्र बता दे मैं जिसका ज़िक्र करते रहूं। अल्लाह तबारक व ताला ने कहा कि ऐ मूसा तुम ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ो। क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ो। तसव्वुर ये हो, अकीदा ये हो, मामला ऐसा हो, ऐसे जहन बनाए, ऐसा दिल बनाए, ऐसे तसव्वुर से पढ़े ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं है, कौन? कोई माबूद नहीं है, माबूद बरक कोई है तो वो कौन है? अल्लाह। इस तसव्वुर से पढ़ेंगे। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि हर इंसान ये पढ़ता है, इसमें क्या कमाल है कि मैं भी ये पढ़ूँ? अल्लाह तबारक व ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, वो बात आप जहन में बिठा लो, कितनी बड़ी बात रब्बुल आलमीन ने कहा मेरे और आपके रब ने मूसा से ये कहा, मूसा मुझको छोड़ करके, अल्लाह को छोड़ करके, कायनात की पूरी दुनिया, पूरी कायनात, आसमान जमीन पूरी कायनात एक पलड़े में रखे और ला इलाहा इल्लल्लाह सिर्फ एक पलड़े में रखे, ला इलाहा इल्लल्लाह का पलड़ा भारी हो जाएगा। क्या समझे हम? आधा पौना घंटा, 2, 2, 3, 3 घंटे व्हाट्सएप में हमारी ज़िंदगी बीत रही है, हमने उसे खाना पीना बना लिया है यूट्यूब को, हमारा मोबाइल, हमारा व्हाट्सएप, हमारा फेसबुक, ये सब हमें क्या बना, इसको खाना गिज़ा बनाए, उसी में हमारा पूरा वक्त लग रहा है। कभी हमें मौके तौफीक नहीं है कि हम 10-15 मिनट बैठे ये अल्लाह के इस कलिमात, ये प्यारे कलिमात को हम पढ़ें, जिक्र करें। मेरे भाइयों ज़िंदगी का एक हिस्सा बनाओ आप, इसमें कुछ करो, इसमें बनाओ आप, बैठो, देखिए कितनी रहमतें हैं। चलिए हदीस में अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अगर कोई इंसान अपनी तरफ से ये कहे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन,
उसके खाते में 30 नेकियां लिख जाती हैं और 30 गुना उसके माफ़ हो जाते हैं। बड़ी प्यारी कलिमात है मेरे भाई, लेकिन ये तसव्वुर हो कि और ये अकीदा बनाए और उसी के हिसाब से पढ़ेंगे और उसी के हिसाब से आप एक रोटेशन बनाए रोज़ाना का, मैं और आप अपनी ज़िंदगी में रोटेशन बनाए कि हम 10-15 मिनट इसके लिए दें और करके देखो कितने फ़ायदे मिलेंगे आप, क्या क्या होगा आपके साथ, मामला कैसा बीते जाएगा, आप कैसे रहेंगे, हशाश व बशाश रहेंगे। अल्लाह के ये प्यारे कलिमात हम पढ़ें, 10-15 मिनट रोज़ाना का एक शेड्यूल बना के अगर कर लेंगे, बहुत सारे मसाइल मेरे और आपके हल हो सकते हैं मेरे भाई। चलिए ज़िम्न में एक और एक हदीस बता के अपनी बात को ख़त्म करते, ऐसे बहुत सारी बातें मौजूद हैं लेकिन कभी फिर मौका मिलता है तो हम बताने की कोशिश करते रहेंगे। एक बहुत अच्छी हदीस है, इब्ने माजा की हदीस है, अल्लामा नासिरुद्दीन अल्बानी रहमहुल्ला ने इस हदीस को सही करार दिया है। हजरत नौमान बिन बशीर सहाबी रसूल, हजरत नौमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के वो कलिमात जिसके ज़रिए से तुम अल्लाह का ज़िक्र करते हो, अल्लाह के वो चुनिंदा कलिमात जिसके ज़रिए से तुम अल्लाह का ज़िक्र करते हो, वो कलिमात सुबहानअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये कलिमात अल्लाह के अर्श के इर्द गिर्द घूमती हैं, अल्लाह के अर्श के इर्द गिर्द घूमती हैं, शहद की मक्खियों की तरह उनमें आवाज़ आती रहती है और अपने पढ़ने वाले का जिक्र वहाँ करती है। किसी इंसान का कितना खुशनसीब है वो इंसान अगर ये पढ़े और उसका जिक्र वहाँ अर्श के पास हो। तो मेरे मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों, नौजवानों, हमें चाहिए कि हम अहले इल्म की ज़बानी ऐसी बातें सुनते हैं, ऐसा पढ़ो, ऐसा पढ़ो, ऐसा पढ़ो, लेकिन वो पढ़ने का मकसद क्या हो, सुबहानअल्लाह पढ़ें ये तसव्वुर हो कि मेरा रब हर आयत से पाक है, अल्लाहु अकबर हम इस तसव्वुर से पढ़ें, कायनात में इस दुनिया में सबसे बड़ा अल्लाह ही है, अल्लाह से बढ़कर कोई नहीं है, ला इलाहा इल्लल्लाह हम ये पढ़ें, पढ़ते वक्त हमारा दिल या हमारा अकीदा हो, हम ये कहें नहीं है कोई माबूद, है एक बरहक माबूद वो अल्लाह है, ये तसव्वुर हो। अल्हम्दुलिल्लाह हम ये पढ़ें, हम ये तसव्वुर करें तारीफ़ सिर्फ रब की हो और किसी की नहीं। इस तसव्वुर से अगर कोई पढ़ता है तो वो अजर मिलेगा और वो तस्किरा वहाँ होगा। बहरहाल अल्लाह से दुआ करते अपनी बात को ख़त्म करते कि अल्लाह मुझे आपको इन कलिमात, ये प्यारे प्यारे कलिमात हमारी ज़बानों पे हो और ऐसे हम पढ़ते रहें, हमारे बच्चों को हम पढ़ाएं, हम पढ़ें और हमारी ज़िंदगी में 24 घंटे का हमारा रोटेशन में कुछ एक हिस्सा ज़रूर आप बनाएं, रमज़ान हो गैर रमज़ान में इसे हम पढ़ने की आदत डालें, इसे ज़िक्र करें, इसका एक लाए अमल बनाएं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह मुझे आप तमामों को इन कलिमात के ज़रिए से ज़्यादा अल्लाह का ज़िक्र करने की तौफीक अता फरमा। परवरदिगारा हमारे नेकियों को शर्त कबूलियत से नवाजे, अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ़ करे। ये जितने यहाँ हाजरीन बैठे हुए हैं, अल्लाह रोज़ाना हमारे इस दर्स में शरीक होते, हम उनका शुक्र अदा करते और उनके हक़ में, आपके हक़ में अल्लाह हम दुआएं करते, अल्लाह सब की ज़िंदगी में खैर बरकत नाजिल फरमा, अल्लाह सब को नेक बना, अल्लाह ताला सब को रमज़ान के जैसा गैर रमज़ान में भी ऐसी ही बंदगी करने की तौफीक अता फरमा। जिस जिसकी भी यहाँ बैठे हैं, छोटे बच्चे हैं, बुज़ुर्ग नौजवान हैं, जिसकी भी जो भी छोटी बड़ी परेशानी है, अल्लाह ताला वो मस्जिद से बाहर जाने से पहले परेशानी दूर कर दे, अल्लाह हमारी नेकियों को कबूल कर ले, हम में बीमार हैं, अल्लाह उनको सेहत आजिला और सेहत कामिला अता फरमाए। परवरदिगारा ऊपर ख़वातीन भी अगर बैठे हैं, दर्द सुनते हैं, उनके हक़ में भी हम दुआएं करते, ये कि मौलवी साहब सिर्फ मर्दों को दुआ करते, हमारे लिए नहीं दुआ करते, उनके लिए भी हम दुआ करते कि अल्लाह ताला सब ख़वातीन को सेहत व आफ़ियत अता फरमाए, अल्लाह सब को नेक बनाए, अल्लाह सब की जायज़ मुरादें पूरी कर दे। अल्लाह हम तमामों की रोज़ी रोटी में बरकत अता फरमा, जब तक इस धरती पर रहे ईमान के साथ रहने की तौफीक अता फरमा, जब हमारा खातिमा हो ईमान पर होने की तौफीक अता फरमा। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।